फाइनली खजूर आ चुका है और यानी कि पके हुए खजूर 2025 का लेटेस्ट वीडियो है। और आप वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों पर भेज दें। काफ़ी अच्छे क्वालिटी के हैं। तो इस सीज़न का खजूर आप देख सकते हैं। तो मैं इसको आप लोगों को दिखा देता हूँ शॉर्ट वीडियो में। तो देख सकते हैं ये पक चुके हैं। काफ़ी गर्मी है इस साल 2025 में और खजूर देख सकते हैं आ चुका है। ये सारे के सारे पके हुए और अच्छे क्वालिटी के खजूर हैं। जिस चीज़ का इंतज़ार था वो आ चुका है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसकी क्वालिटी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इस साल का पका हुआ खजूर है। गर्मी की वजह से, ज़्यादा होने की वजह से सारे के सारे पक चुके हैं।